गोवा का नाम सुनते ही मन में बरबसी समुद्र की लहरें, दूर तक फैला रेतीला तट तथा वहां के खुशनुमा माहौल की याद आ जाती है। गोवा के ख्याल मन में आते ही बीच पे टहलते हुए लोग, वहां की ऐशो आराम की जिंदगी, खुला वातावरण और आजाद चेहरे याद आ जाते हैं। गोवा में किसी समय पुर्तगालियों का शासन था, जिसके कारण वहां की परंपराएं व त्योहार आज भी प्रभावित नजर आते हैं। लेकिन आपको ये जान के हैरान होगी कि होली का त्योहार भी गोवा में अजीबोगरीब तरह से मनाया जाता है। गोवा के निवासी होली को कोंकणी में शिमगो या शिमगोत्सव कहते हैं। वे इस अवसर पर बसंत का स्वागत करने के लिए रंग खेलते हैं। इसके बाद भोजन में तीखी मुर्ग या मटन की करी खाते हैं, जिसे सगोटी कहा जाता है। मिठाई भी खाई जाती है। गोवा में शिमगोत्सव की सबसे अनूठी बात यह है कि वहां पंजिम का एक विशालकाय जुलूस होता है, जो कि होली के दिन निकाला जाता है। यह जुलूस अपने गंतव्य पर पहुंचकर सांस्कृतिक कार्यक्रम में परिवर्तित हो जाता है। इस कार्यक्रम में नाटक और संगीत होते हैं, जिनका विषय साहित्यिक, सांस्कृतिक और पौराणिक होता है। हर जाति और धर्म के लोग इस कार्यक्रम में उत्साह के साथ भाग लेते हैं। गोवा में भी रंगों का त्योहार उतने ही उल्लास के साथ मनाया जाता है। गोवा में कैलागुट बीच, अमराबोल बीच, कैंडोलम बीच, अंजुना बीच, इस तरह के तमाम बीचों पर बहुत जबरदस्त पार्टी होती है, जहां पे आप शामिल हो सकते हैं और उस पार्टी में होली का पूरा आनंद लिया जा सकता है। छोटे छोटे बच्चे रंगीन पानी में खेलने और एक दूसरे के अगले दिन तक होली का रंग और गुलाल लगाने में व्यस्त रहते हैं। फॉरेनर्स की मौजूदगी में होली के त्योहार का मजा और दुगुना हो जाता है। छोटे बच्चे पिचकारियों और गुब्बारों में रंग भरकर होली उत्सव का भरपूर मजा लेते हैं। सूखे और पाउडर का भी बहुत उपयोग किया जाता है। खासकर गोवा में होली के उत्सव पर ढोल, गिटार और शानदार संगीत बजते हैं। गोवा में होली फेस्टिवल में लाइव डीजे और संगीतमय का आयोजन किया जाता है। ग्रेट परेड का आयोजन भी किया जाता है और मौज मस्ती के बीच कोलवा बीच पे त्योहार को एक अलग रंग रूप देता है। गोवा के बीच पे लोग एक दूसरे पे रंग गुलाल उड़ाते हुए और फन करते हुए दिखाई देते हैं। इसमें लोग चटपटे खाने और पीने की चीजों को अपने साथ लाते हैं और वहीं पे खरीदते हैं।